दुनिया के ऐसे जानवर जो मरने के बाद भी जिंदा रहते हैं। नंबर 1, स्नेक सांपों की कई ऐसी प्रजातियां हैं जिनका सर काट देने के बाद भी कई घंटों तक जिंदा रहते हैं। ऐसे में कभी भी मरा हुआ सांप अगर आपको कहीं भी दिखे तो उसे गलती से भी छूने की कोशिश मत करना, क्योंकि वो कटा हुआ सर आपको काट सकता है और अपना जहर आपके शरीर में छोड़ सकता है। नंबर 2, कॉकरोच एक ऐसा कीट है जिसका सर कटने के बाद भी 1 हफ्ते तक जिंदा रह सकता है, क्योंकि इसके शरीर में खून नहीं होता और ये शरीर में मौजूद छोटे छोटे छेद से सांस लेते हैं और 1 हफ्ते बाद भी कॉकरोच की मौत भूख और प्याज लगने के कारण होती है। नंबर 3, ऑक्टोपस एक बहुत ही अजीब जानवर है जिसे डेविल फिश भी कहा जाता है। असल में इनके हाथ काट देने के बाद भी हिलते रहते हैं और चीन के लोग तो उन्हें ऐसे हिलते हुए खाना पसंद करते हैं। तुम लोग कमेंट में कुछ भी लिख दो।